inequality and discrimination. So inequality is something we are already talking about since first chapter, and I have told you in the first chapter what is inequality. So inequality occurs when people are denied equal opportunities, when people are denied equal access to the resources. So I told you that, for example, this is a line where people are equal, they are on the same level, but there are some differences among them, like on the basis of their language, on the basis of religion, whatever. So this is diversity. Here people are on the same level, right? But inequality comes when people come below this level. People are here at this level, and here there can be some differences on the basis of languages as well, like in the above level. But here what happens is people are not getting equal opportunities. So we will read more about this in this paragraph, but here you can just keep in mind that people are not getting equal opportunities and access to equal resources. For example, talking about this above level, people are getting good quality of water, good quality of food, and getting very good opportunities for job and their career. But here in this level, people are not getting any water. There is scarcity of water for them. They are not getting proper drinking water. They are not getting proper food. They don't have equal opportunities for jobs. They don't have proper access to education and all. So this is inequality. These people are being treated unequally, right? So I hope आपको inequality का idea लग गया होगा कि वो क्या होती है, right? So अभी हम और detail में इसके बारे में जानेंगे. Now let's talk about discrimination. What is discrimination? So discrimination occurs when we act on the basis of our prejudices and stereotype. जब हम लोगों को अपने prejudices and stereotype के basis पर treat करते हैं. Now what are prejudices and stereotype? So if you haven't watched the earlier videos where I have discussed about prejudices and stereotype, then I request you to go through them so that you can have more clear idea about these. So let me tell you in the brief. Prejudices are our opinion, when we make negative opinion about some people, right? And stereotypes, when we fix people into an image, like we create a kind of boundary rules and we expect people not to go beyond that boundary, right? So like we talked about the girls and boys, that people, there is a stereotype that girls are more calm and gentle and boys are rowdy, right? So these are stereotypes. So what happens when we treat people on the basis of our prejudices and stereotypes? So let me give you an example. So like in the earlier video, I have already given you this example of stereotype. Like मैंने दिया था ना आपको example कि कुछ girls हैं वो अपनी football team बनाना चाहती हैं. So उनका teachers का stereotype क्या था कि girls are not made for this, कि girls ये तो खेल ही नहीं सकते football, right? So अब हुआ क्या, क्योंकि उस वजह से, इस stereotype की वजह से उन्हें ये opportunity नहीं दी गई कि girls की अपनी एक football team बना सकें. तो उसकी वजह से हुआ क्या, उनका discrimination हुआ, उन्हें unequally treat किया गया, right? So डिस्क्रिमिनेशन कब होता है, जब हम लोगों को कुछ एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने से रोकते हैं, जब हम लोगों को जॉब्स में इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं देते हैं, लोगों को अपने आसपास रहने से रोकते हैं कि नहीं भाई तुम यहाँ नहीं रह सकते, तुम जाओ यहाँ से. को जैसे आपने बहुत सारे केसेस सुने होंगे कि किसी गांव में एक ही नल है एंड उसमें से सिर्फ अपर कास्ट, जो अपने आप को लोग अपर कास्ट कंसिडर करते हैं, सुपीरियर कंसिडर करते हैं, तो वो लोग सो कॉल्ड लोअर कास्ट को उस नल में से पानी पीने ही नहीं देते. तो ये सभी क्या हो गए, डिस्क्रिमिनेशन. और ये जो डिस्क्रिमिनेशन है वो काफ़ी सारे रीजंस की वजह से हो सकता है. सो कैसे बहुत सारे रीजंस से डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है? सो सबसे पहले तो आप जो समीर एक एंड समीर दो की कहानी थी वो रिकॉल करो और देखो उनमें क्या क्या डिफरेंसेस थे, राइट? समीर एक जो था वो अमीर था, वो इंग्लिश बोल लेता था, राइट? वो स्कूल जाता था. वहीं जो समीर दो था वो गरीब था एंड ही वॉज मुस्लिम. अब वो कभी भी स्कूल नहीं गया था. सो ये सारी चीज़ें थी, उनमें डिफरेंसेस थे, डाइवर्सिटी थी. बट कभी कभी ये जो डाइवर्सिटी है ये डिस्क्रिमिनेशन का कारण बन सकती है, राइट? क्योंकि क्या होता है कि कभी कभी क्या हो सकता है कि मान लो कोई ग्रुप है वो पर्टिकुलर लैंग्वेज बोलता है, ठीक है, और अपने आप को वो क्या सुपीरियर मानने लग जाए, ठीक है? और अगर वो अपने आप को सुपीरियर मानेगा तो जाहिर सी बात है जो अदर लोग हैं, दोज हु आर स्पीकिंग अदर लैंग्वेजेस, तो वो उनको क्या ट्रीट करेगा,
उनको अपने से नीचे ट्रीट करेगा, उनको गंदे तरीके से ट्रीट करेगा, सो उनके खिलाफ क्या होगा, डिस्क्रिमिनेशन होगा। सो ये डिस्क्रिमिनेशन जो है वो काफ़ी सारे कारण से हो सकता है, लोगों के क्योंकि उनके कस्टम्स अलग हैं, उनके प्रैक्टिसेस अलग हैं, सो उन सब चीज़ों की वजह से क्या होता है कि जो लोग अपने आप को सुपीरियर मानते हैं वो इन लोगों को क्या करेंगे, डिस्क्रिमिनेट करेंगे। उन लोगों को लगेगा ये जो भी काम करते हैं वो गंदा है, राइट, ये हमसे नीचे हैं। सो दैट्स वाई डाइवर्सिटी कैन बी अ ग्रेट सोर्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। सो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि समीर एक एंड समीर दो में एक डिफरेंस था किसका, कि समीर एक जो है वो स्कूल जाता था बट समीर दो जो है वो स्कूल नहीं जाता था। एंड हमने डिस्कस किया था उस सेक्शन में कि ये जो डिफरेंस है ये कोई डाइवर्सिटी नहीं है, इट इज़ अ काइंड ऑफ इनइक्वालिटी, ये इनइक्वालिटी है। सो जो लोग गरीब होते हैं उनके पास प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं होते, उनके पास पैसे नहीं होते ताकि वो अपनी बेसिक नीड्स को भी फुलफिल कर पाए, राइट। सो जो बेसिक नीड्स होती हैं फूड क्लोथिंग एंड शेल्टर, रोटी कपड़ा मकान, तो वो लोग उनको भी प्रॉपर तरीके से फुलफिल नहीं कर पाते एंड इसकी वजह से उन्हें काफ़ी सारी जगहों पर डिस्क्रिमिनेशन देखना पड़ता है। दे फेस डिस्क्रिमिनेशन द हॉस्पिटल्स, स्कूल्स एंड काफ़ी सारी जगह। और ये सब क्यों हो रहा है, क्योंकि वो लोग गरीब हैं तो इस वजह से उनके साथ क्या हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। सो हमने अभी दो तरह के डिस्क्रिमिनेशन देखे हैं, राइट। सो जैसे कि फर्स्ट वाले में हमने देखा था जैसे कि हिंदू और मुस्लिम का डिफरेंस हो गया, तो ये क्या हो गई, डाइवर्सिटी। बट मान लो, या फिर हिंदू मुस्लिम को रहने दो, आप ये मानो कि कोई कास्ट है, राइट, सो वो कास्ट अपने आप को क्या मान रही है, सुपीरियर मान रही है, और दूसरी कास्ट को वो इन्फीरियर मान रही है, जिस वजह से क्या होगा, वो नीचे वाली कास्ट को डिस्क्रिमिनेट करेगी। तो ये डाइवर्सिटी के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन हो गया। और इस वाले सेक्शन में हमने देखा कि जो इनइक्वालिटी है उसके बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है, राइट, क्योंकि वो लोग पुअर हैं तो इस वजह से उन्हें हर जगह डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है। बट कुछ लोग हो सकते हैं जिन्हें इन दोनों ही कारणों की वजह से डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़े, मतलब वो लोग डाइवर्सिटी की वजह से भी और इनइक्वालिटी की वजह से भी उन्हें डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ रहा है, ऐसा भी हो सकता है। सो फॉर एग्जाम्पल, वो लोग जो कि गरीब हैं और वो लोग ऐसे ग्रुप से भी बिलोंग करते हैं जिसको कि इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं किया जाता सोसाइटी में, राइट। सो ऐसे लोग क्या कर रहे हैं, दोनों ही तरह के डिस्क्रिमिनेशन का फेस कर रहे हैं, राइट, इनइक्वालिटी को भी, डाइवर्सिटी की वजह से भी। सो इसी तरह जो ट्राइबल्स हो गए, काफ़ी सारे रिलीजियस ग्रुप्स हो गए, एंड कभी कभी क्या होता है, पर्टिकुलर रीजन से जो लोग बिलोंग करते हैं उनको भी काफ़ी वजहों से डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है। सो इन द नेक्स्ट सेक्शन वी विल रीड अबाउट अ फेमस इंडियन पर्सनैलिटी जिनको कि डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा, और उससे हम जानेंगे कि किस तरह कास्ट के बेसिस पर लोगों में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, राइट। बट बिफोर दैट लेट अस रीड दिस बॉक्स। सो एक कॉमन स्टीरियोटाइप है मुस्लिम्स के बारे में कि उन लोगों को अपने गर्ल्स को पढ़ाने में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, राइट, कि वो लोग लड़कियों को पढ़ाना इतना ज़्यादा अच्छा नहीं समझते, जबकि स्टडीज से ये पता चला है कि जो मेन कारण है मुस्लिम लड़कियों का स्कूल को छोड़ना वो है पॉवर्टी, क्योंकि उनके घर वालों के पास इतना प्रॉपर पैसा ही नहीं है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि दे आर नॉट इवन एबल टू मीट देयर बेसिक नीड्स लाइक फूड क्लोथिंग एंड शेल्टर, सो हाउ कैन दे अफोर्ड टू एजुकेट देयर चिल्ड्रन, राइट। सो पॉवर्टी इज अ वेरी बिग प्रॉब्लम एंड पॉवर्टी जो है वो सबसे मेन कारण है कि जो मुस्लिम लोग हैं या मुस्लिम लड़कियां हैं वो जल्दी ही स्कूल को छोड़ देती हैं, राइट, वो कुछ सालों तक पढ़ती हैं और उसके बाद छोड़ देती हैं। और जिन भी रीजंस में ये एफर्ट्स किए गए हैं कि जो पुअर लोग हैं, जो नीचे तबके के लोग हैं, उनको एजुकेशन प्रोवाइड की जाए, जहाँ पे भी इस तरह के एफर्ट्स किए गए हैं वहाँ पाया गया है कि जो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं उन्होंने काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया है अपने लड़कियों को पढ़ाने में। सो हाउ कैन वी से दैट मुस्लिम्स आर नॉट इंटरेस्टेड इन एजुकेटिंग देयर गर्ल्स, राइट। सो जैसे कि केरला में का इन्होंने एग्जाम्पल दिया हुआ है कि केरला में स्कूल एंड उनके जो घर हैं लोगों के, उनमें इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, और वहीं टीचर्स के लिए भी प्रॉपर बस वगैरह प्रोवाइड की गई है ताकि वो स्कूल तक आ पाएँ, एंड 60% ऑफ द जो टीचर्स हैं वो विमेन हैं, राइट। तो इस वजह से वहाँ के लोग जो हैं, जो पुअर फैमिलीज हैं, वो ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, वो ज़्यादा आसानी से अपने बच्चों को स्कूल भेज पाती हैं, ठीक है। और ये नंबर जो है काफ़ी तादाद में है, मतलब मोर एंड मोर पीपल आर सेंडिंग देयर चिल्ड्रन टू स्कूल देयर, राइट। बट वहीं बात करें उन जगहों की जहाँ पे ऐसा कुछ एफर्ट नहीं बनाया गया है, वहाँ पे लोग अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पा रहे हैं, राइट। सो इससे हमें क्या पता चलता है कि मुस्लिम गर्ल्स का अपनी पढ़ाई पूरा ना कर पाने का जो रीज़न है वो क्या है, वो पॉवर्टी है, ना कि रिलीजन। इसका उनके रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है, ऐसा नहीं है कि मुस्लिम लोगों को अपनी बच्चियों को पढ़ाना अच्छा नहीं लगता, इट इज़ नॉट लाइक दैट, दे आर वेरी मच इंटरेस्टेड, बट द थिंग इज
the proper facilities are not available to them, the proper resources are not available to them so that they can send their children to school. So, आगे से आपको भी ध्यान रखना है कि अगर आपके आस पास कोई इस तरह के stereotypes को use कर रहा है तो आपको उनको बताना है कि ऐसा नहीं है, ये गलत है, हम इस तरह से नहीं बोल सकते, ठीक है, reality कुछ और है, उनको आपको बताना है, right? अब आप पढ़ चुके हो, अब आप समझ रहे हो सारी चीजों को, तो अब आपको अपने society में भी, अपने parents को, अपने friends, family, सबको ये चीजें clear करनी है. अगर आपको कोई दिखता है इस तरह stereotype करता हुआ, discrimination करता हुआ, तो आपको उनको बताना है कि नहीं, हम गलत कर रहे हैं.